So, class, good morning once again, and we are starting the topic of looping, and we have started the basic rules of anatomy of a looping, basic rules of looping, and before starting how we will create loops and how we will make while loop or for loop or how we will solve our real life problems by using the loopings. Let me introduce you a new function that is a range. It is an inbuilt function of the Python. What is the use of this? The range function is used to provide you a list in sequence. A list in a special sequence. You can note it down. It provides you a list in a special sequence. Sequence means जैसे हम कोई ऑर्डरिंग करते हैं 1 2 3 4 या ABCD या 5 10 15 इस तरह से, ठीक है, या XYZ MNOP इस तरह से किसी भी तरह की हम ऑर्डरिंग करते हैं तो हमें एक सीक्वेंस चाहिए होता है. काउंट करते हैं किसी चीज को तब हमें सीक्वेंस में पैटर्न चाहिए होता है. सो इफ यू नीड ए स्पेशल सीक्वेंस और पैटर्न यू कैन गेट दैट एज अ लिस्ट फ्रॉम दिस फंक्शन. फर्स्ट ऑफ ऑल लर्न इट्स सिंटैक्स. इट्स सिंटैक्स इज रेंज, स्टार्टिंग वैल्यू, start value, then end value, and comma step value. Step value. It can be positive, or it can be negative, or by default it is plus one. By default it is plus one. By default it is plus 1. Positive means it will go in forward order. Negative means in reverse order. Starting value, it can be anyone, any numeric value. You can keep here any value that from where you start, you want to start your sequence. Ending value means what is the limit, final limit, limit of a range. Like suppose you want to display a number where starting value is 4 and ending value is 70. Alright? Ending value is 70. And you want to, the range should have the difference or have the step value as a plus 1. Right? So this end value always is having one greater than the actual ending value. जैसे मैंने अभी आपको कहा कि आपको 4 से लेकर 17 तक का number sequence चाहिए. You want 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 70 also you want, then you keep your ending value as a 18 and step value as a 1. You will get a list. The output of this is 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 and 17. Got it? अब इस पे आ जाइए. इसका by default value 1 है, plus 1 है, मतलब forward वाला, ठीक है. आपको इस question में 4 से लेके 17 तक का number sequence चाहिए था, तो आपको ending value क्या चाहिए? 18 चाहिए, ठीक है. Step value क्या चाहिए? 1 चाहिए. ये बाय डिफॉल्ट भी 1 है,
इसका मतलब आप अगर नहीं देंगे, जैसे मैंने लिखा 4 to 18, मैंने लिखा 4 to 18, तो भी यही आंसर आएगा, सेम, तो भी करेक्ट है, ठीक है। तो स्टैक वैल्यू अगर 1 है तो उसको लिखने की जरूरत नहीं है। अगर जैसे मैं आपसे कहूं कि डिस्प्ले द इवन नंबर्स, डिस्प्ले द इवन नंबर्स फ्रॉम 2 to 50, फ्रॉम 2 to 50, तो आप रेंज फंक्शन को यूज करके एक लिस्ट ले सकते हैं, रेंज फ्रॉम 2 to 50, बोथ नंबर्स इंक्लूडेड। तो हम लिखेंगे RALGE, रेंज फंक्शन, स्टार्टिंग वैल्यू 2, एंडिंग वैल्यू 51, स्टैक वैल्यू 2। इसमें भी रेंज फ्रॉम 2 टू 50 में और इवन नंबर्स भी आपको चाहिए, ठीक है। तो यहां पर ये तो हमारा सिंटेक्स हो गया, ये सिंटेक्स आपको अच्छे से नोट करना है, जैसे मैंने आपको समझाया है सिंटेक्स, ठीक है ना। सिंटेक्स ये तो हो गया सिंटेक्स, दिस यू हैव टू नोट इट डाउन वेरी क्लियरली, रेंज स्टार्टिंग वैल्यू कॉमा एंडिंग वैल्यू कॉमा स्टैक वैल्यू, स्टैक वैल्यू कैन बी पॉजिटिव और नेगेटिव, इट इज बाय डिफॉल्ट प्लस 1। आपको तो पता है प्लस लगाना जरूरी नहीं है, आप चाहो तो लगा दो। एंडिंग वैल्यू जो है, जो एक्चुअल एंडिंग वैल्यू है उससे एक बड़ा लेना है हमेशा, और स्टार्टिंग वैल्यू जो भी होगी वो इंक्लूड होगी, ठीक है। ये सिंटैक्स हो गया। नाउ इरेजिंग इट, राइट। द फर्स्ट एग्जांपल, यू वांट अ रेंज फ्रॉम 4 टू 17, देन यू कैन टाइप रेंज 4, 18, कॉमा 1 यू कैन गिव, और सिंपली यू कैन राइट 4, 18, रेंज 4, 18। अनदर एग्जांपल आई हैव गिवन, रेंज फ्रॉम 2 टू 50 ऑल इवन नंबर्स यू वांट, सो रेंज 2 टू 51 इफ यू गिव, व्हाट यू विल गेट, यू विल गेट 2, 3, 4, 5, 6, but the question says all even should be included, then you have to give stack value 2. Another question, range from 10 to 0, yani aapko kya chahiye, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and 0. तो हम क्या लिखेंगे? We'll write range starting value 10. If you write 0, comma stack value minus 1. तो ये क्या output देगा? It will give 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. It will give 4, 3, 2, 1. Isn't it? If you want 0 also, then what do you need? Will it come or not? कैसे आएगा? जीरो अगर लाना है आउटपुट में तो क्या करना होगा? एनीवन? अरे बोलो कोई, मैं अकेला ही बोल रहा हूँ कोई बच्चों। हाँ, सुभाषिनी रोड, 10 to -1, yes, end value should be -1. If you write range 10 -1, step value -1, then you will get 10, 9, 8, up to 0. Okay, very good. Thank you for answering. Sometimes, if you don't answer, I think I am alone and I am
just recording my lesson, nobody is listening to me. So please keep responding. Okay, I'm giving you a small question. You just answer. Okay, you give me answer. Range. What would be the answer? Yes, I got answer from Netra, from Subhashini, from Gorvi, from Dun, from Adhyansh. Adhyansh, Dun, Gorvi, Subhashini, same answer. Chetan also. No, Chetan answer is wrong. Chetan's answer is different. We will see what is correct. The starting value is 10. 100% it will come at the output in the range, starting value. Then stack value minus 2 means 10 ka minus 2 karega to kya aayega? 8. Phir minus 2 karega, phir 6. Phir minus 2 karega, 4. Phir minus 2 karega, 2. Phir minus 2 karega, 0. Phir minus 2 karega, minus 2. फिर माइनस टू करेंगे माइनस फोर. माइनस फोर जो है वो एंडिंग टर्म है तो वो नहीं आएगी. माइनस फोर आएगा लेकिन वो यहां से रेंज से आउट होने का डिले है. सो दिस वुड बी द करेक्ट आंसर एंड आई कांग्रेचुलेट मोस्ट ऑफ यू हैव गिवन करेक्ट आंसर. ओके एंड लेट मी गिव यू वन मोर एग्जांपल. Range 11 to 0. Quick answer. So this, anyone is having doubt in this, please raise your hand or speak up or type the question in the chat room and others will solve this and give me the answer. Your chat room is open and in front of me, I will see the answers. Yes, I got from Subhashini, from Piyush, very good. Quick answer from Chetan, Nilesh also. No, Nilesh. Nilesh also, Dhyansh also, Aditya also, very good. Netra also, Dhun, Mahmud Api, Karthik Srivastava, very good, very good. Come on, quick. Lekin kai baar pata kya hota hai, you know? जब भी हम क्विक करते रहते हैं और फटाफट दौड़ते हैं और इसको थोड़ी देर के लिए साइड में छोड़ देते हैं. क्यों? क्योंकि हमें जल्दी काम करना, फटाफट करना, फ्रेश वी आर इन हरी. सो यू माइंड यू जस्ट कीप द रेस्ट. वी वांट टू रन. सो यू आर रनिंग, ऑल आर रनिंग. But not a single one is having correct answer. I'm sorry. You have to look back again, see the syntax, understand the scenario. If the range function is not having stack value, that means it's by default stack value is plus 1. So the answer is 11 to 12 to 30 up to what? आगे नहीं बढ़ना है. Ending value 0 and lesser है तो its stack value should be in negative. So it won't go further. Wrong answer. It will go further when you have positive
स्टार्ट वैल्यू एंड एंडिंग वैल्यू शुड बी ग्रेटर देन द स्टार्टिंग वैल्यू, ये इसकी कंडीशन है। भाई 11 से 12 13 14 15 तक होते होते हम जीरो तक तो कभी नहीं पहुंच सकते, बिकॉज़ वी आर गोइंग इन नॉर्थ डायरेक्शन, आंसर इज रेस्टिंग इन द साउथ डायरेक्शन, वी कुडंट गो इन दैट, राइट? सो इट इज रॉन्ग। So what in that case, what you will get? Because this the range starting value and ending value is not matching. So what it will give? It will give, whether it will give error? No, it won't give error. So it will give an empty list. This is correct. यानी आउटपुट में कुछ नहीं आएगा, नथिंग विल कम एट आउटपुट। ओके, सो हाउ टू करेक्ट दिस वन, यू वांट रेंज, यू इसका मतलब ये है कि आपको 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 तक आपको रेंज चाहिए थी। द मीनिंग ऑफ दिस रेंज इज यू वांट अ रिवर्स लिस्ट from 11 to 1, isn't it? So in that case, you have to give range function 11 to 0 comma minus 3. If you give this, then you will be, you will get a list of 11, 10, 9, 8, 1. 0 nahi aayega isme, 1 tak aayega. Now you will get this range or this sequence. Is that clear? अगर कभी गलती से ऐसा क्वेश्चन मैंने दे दिया आपको एग्जाम में, तो आपको उसे सोचना है कि क्या ये सीक्वेंस में है क्या? अगर सीक्वेंस में है, प्लस वन में चल रहा है तो चल रहेगा, अदरवाइज नेगेटिव होना चाहिए था, तो उस केस में कोई आउटपुट नहीं आएगा, कोई सीक्वेंस लिस्ट आउटपुट में नहीं आएगी। ठीक है, बात समझ में आ गई आपको? एक और क्वेश्चन दे देता हूं। आई एम टेकिंग सम वेरिएबल्स हियर, एस इज इक्वल टू 5, U is equal to minus 5, range S comma U, इसका उत्तर क्या आएगा? क्विकली बताइए, range S comma U, और दूसरा सेकंड क्वेश्चन भी दे देता हूं, range U comma S, range U comma S, first one positive 5 से negative 5 तक जाना है, so stack value क्या चाहिए? हम जा सकते हैं, लेकिन stack value minus 1 चाहिए, जो कि यहाँ पे नहीं दे रखी, so यहाँ पे तो आएगा empty list, यानी blank list, यानी खाली, कुछ नहीं आएगा, नथिंग विल कम एट आउटपुट, और यहाँ पे U की वैल्यू माइनस 5 और S की वैल्यू 5 है, इसका आंसर क्या आएगा वो आपने अभी तक नहीं बताया, तो आई एम वेटिंग फॉर दैट क्विक रेस्पॉन्स। आई नीड योर टुडेज प्रेजेंट इज 42, come on,
Yes, very good, very good. I got your response. Most of you have written very correctly. It should begin with the minus 5 and always plus 1. Then 4, then 3, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, then plus 1, 1, 2, 3, and finally 4. Finally? Minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, and last one is 4. Very good. Very good. Very good. Any doubt? I'm changing the second and moving on to the second concept that will be used in equation, that is in operator or not in operator. It is known as Membership operator. Do you know about this? And I'm not getting any doubts from you. So range is over. Do you utilize range in the for looping? Looping statement. Same in and not in also will utilize in the looping statement. So in operator जो है वो एक membership operator है. If you are having a list of values and you want that whether this particular number is in this list or not, जैसे मैं ले लूँ 5 in ये list है मेरे पास 1, 2, 4, 6, 8, 10, 15 ये list है मेरे पास. तो मैंने लिखा 5 in operator क्या चेक करेगा कि ये इस रेंज में है या नहीं. It is not there, so answer is false. Its answer is false. If I am writing 5 not in, not space in the operator or your list है 1, 2, 4, 6, 8, 10, 15. So answer is true. Okay? Did you get that? इसमें हम कोई कैरेक्टर भी यूज कर सकते हैं लाइक ए इन यहां पे स्ट्रिंग है False. ये string है. False. A in false. False एक string है. A भी एक sequence है. ये भी एक list of characters है. है ना list of characters. String मतलब list of characters. F A L S E. तो क्या A इस list में है? बिल्कुल है. Answer क्या आएगा? True. Correct है? Answer क्या आएगा? True. मान लीजिए कि आपने लिखा M A Z ये एक स्ट्रिंग है in Amazon ये एक दूसरी स्ट्रिंग है. तो क्या ये स्ट्रिंग इस स्ट्रिंग के अंदर है? If this is in this range, if this same sequence is available in this same sequence. तो M A Z यहाँ पर है एक सीक्वेंस में जिस तरह का क्या आएगा true. इसका आंसर आएगा true. जैसे दूसरा क्वेश्चन मैं लेता हूँ M Z N in Amazon. अब क्या होगा? Is it visible to you this question? M Z N. Is it visible clearly? Yes. What would be the answer? M Z N is a string. Is this in Amazon? False. False. I got. क्यों? क्योंकि ये sequence जो है, ये list है. M Z N एक साथ होना चाहिए. इसमें M भी है, Z भी है, N भी है. लेकिन एक साथ नहीं है. तो इसका आंसर क्या आएगा? फॉल्स.
ठीक है, अगर मैं नॉट इन लगा दूंगा तो यहां पे तो आंसर ट्रू आएगा, इसका अपोजिट आएगा, अगर नहीं है तो वो आंसर वर्क। सो इन ऑपरेटर, डू यू नो अबाउट इन ऑपरेटर अर्लियर? So you said you all knows about this operator, very good. The same operator we will utilize in the looping statement, for statement, that is called a counting loop. So first of all, if we are counting a range or we are counting in a sequence, we are going in a sequence. That means we are counting. So if we don't want to put a condition loop, if we want to put a sequence loop, then we can use in operator or not in operator, or we can use range function. I'll tell you, suppose you want to print a list of numbers from 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, right? So how we will use, the in operator? We will write for print 1, 2, 10 using loop statement. We will use 4, we will take our variable A in, and we will give a list, we will give a range 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10, we will give a list. Okay, यहाँ पर membership operator ही in operator की जैसे use हो रहा है, पर थोड़ा सा meaning जो है वो इसका अलग है. क्या meaning अलग है? यहां पर जो वेरिएबल होगा इट शुड बी ऑटोमेटिकली इनिशियलाइज्ड बाय द फर्स्ट मेंबर ऑफ द लिस्ट, यानी ए जो है वो वंस में इनिशियलाइज होने का सबसे पहले, और फर्स्ट इटरेशन जो होगा वो द फर्स्ट इटरेशन विल बी for value A is equal to 1. Suppose you want to print A, then it will print 1. सबसे पहले यहाँ से start होगा. You have to take one variable that should not be used earlier. The variable value should be in this list, this sequence. It will be automatically initialized by first member of this list, and it will start executing the loop. After ending of the loop, it will go back to top, and the second value after first, second value should be initialized, and it will print 2. Go back, then third value, then it will print 3. Then again go back to top, it will assign 4, then 5, then 6, then 7, then 8, then 9, and then 10. So it will print 1, 2, 3, and up to 10. Okay? What happens? जैसे ही last value A को इनिशियलाइज होगी, उसके बाद ये 10 प्रिंट करेगा, फिर जब ये ऊपर जाएगा, सो नेक्स्ट टाइम ऑटोमेटिकली लिस्ट में और कोई नंबर है ही नहीं. अगर कोई और नंबर होगा तो वो इनिशियलाइज करेगा और फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, और जब लास्ट वैल्यू इनिशियलाइज हो जाती है उसके बाद नो मोर वैल्यूज फाउंड इन द सीक्वेंस, दैट मींस वी हैव कंप्लीटेड ऑल द सीक्वेंस. सो क्या होगा, वो
a को null कर देगा, यानी zero कर देगा। zero करने का मतलब यहाँ पर four जो है वो खत्म हो जाएगा और आप यहाँ से बाहर आ जाएंगे। When sequence or list is ended. ओके तो अब इसको मैं इरेज कर रहा हूं और दोबारा से इसी क्वेश्चन को मैं क्वेश्चन दे रहा हूं आपको। राइट ए प्रोग्राम टू प्रिंट द फर्स्ट 10 नेचुरल नंबर्स, फर्स्ट 10 नेचुरल नंबर्स यूजिंग लूपिंग स्टेटमेंट। तो इस प्रोग्राम के लिए सबसे पहले हम डिसाइड करेंगे कि हमें कितने वेरिएबल चाहिए। सो देखो हमें पता है कितने इनपुट करने हैं, हमें 10 हमें पता है कि फर्स्ट 10 नेचुरल नंबर कौन से होते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ये होते हैं, ये फिक्स है, ये कांस्टेंट है, तो हमें कुछ इनपुट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अगर मुझे लूप नहीं आता तो मैं क्या करूंगा, मैं a को 1 करूंगा फिर प्रिंट करूंगा a, फिर a को 2 करूंगा फिर प्रिंट करूंगा a, फिर प्रिंट, फिर वापस a को 3 करूंगा फिर प्रिंट करूंगा a, ऐसे ऐसे प्रोसेस कंटिन्यू मैं करूंगा। हां मेरा हो रहा है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 सारे के सारे मैं प्रिंट कर रहा हूं, लेकिन यही सेम प्रोसेस मैं a को पहले 1 कर रहा हूं फिर प्रिंट कर रहा हूं, 2 कर रहा हूं फिर प्रिंट कर रहा हूं, यानी एक सेम प्रोसेस बार बार रिपीट हो रही है, इसी को हम लूपिंग कहते हैं, रिपीटेशन कहते हैं। और जब रिपीटेशन हो रहा है तो हम यहाँ पर लॉजिक लगा रहे हैं कि ऐसा क्यों नहीं कर रहे हैं, ए को हम 1 कर रहे हैं फिर प्रिंट कर रहे हैं, यहां से वापस हम ऊपर चले जाए और ए को 2 कर दें, और तो उससे क्या हुआ, अपने को फिर सीधा प्रिंट ही करना है। ऑटोमेटिक इनमरेशन, if we can do this it would be better for us. तो उसके लिए हमने क्या किया, हमने फोर लूप बनाया। तो फोर लूप में a लिखा, इन ऑपरेटर लगाया और यहां पर हम कोई स्ट्रिक्ट करेंगे, तो इनिशियली a की वैल्यू 1 ही होगी, तो हमें a असाइन टू 1 लिखने की भी जरूरत नहीं है। a की जो पहली वैल्यू, अगर हम यहां ऐसा लिखें, अगर हम यहां ऐसा लिखें तो उसके कोई मतलब नहीं है, क्यों, क्योंकि जैसे ही ये आएगा वो सबसे पहले वैल्यू को ए में डालेगा, राइट। ये 1 से लेके 10 तक हमें चाहिए था, स्क्वायर ब्रैकेट ही यूज करना है यहाँ पे। लिस्ट जो है वो जहां एक सीक्वेंस है तो उसके लिए हम स्क्वायर ब्रैकेट ही यूज करते हैं। तो ए इसी तरह से भी हमने वो ए ऑटोमेटिकली 1 इनिशियलाइज हो गया। नाउ वी विल प्रिंट। अच्छा एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट मैंने छोड़ दी, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज थी फोर लूप का, ये सीक्वेंस जो मेरे को बताना था इन ऑपरेटर के साथ उसका सिंटेक्स मुझे बताना था। इसमें क्या होता है, फोर यहाँ पे एक वेरिएबल लेते हैं फिर इन ऑपरेटर लगाते हैं, यहाँ पे एक लिस्ट देते हैं, एंडिंग में कॉलन साइन लगाते हैं, और कॉलन साइन लगाने के बाद यहाँ पर हम लूप बॉडी लिखते हैं, तो उसको एक इंडेंट दे के ही लिखना है। अगर आपने इंडेंट नहीं लिखा, नहीं दिया तो एरर आ जाएगा। मैं सिंटेक्स बताता हूँ आपको उसके बाद। तो क्या होगा, ए की वैल्यू फर्स्ट 1 हो जाएगी, 1 प्रिंट किया, फिर ऊपर जाएगा तो दूसरी वैल्यू ऑटोमेटिकली इनिशियलाइज हो जाएगी ए में। ए का काम खत्म हो गया 1 का, जब ये दोबारा ऊपर से आया यहाँ पर लूप बॉडी में, तो ये सेकंड वैल्यू ए को इनिशियलाइज हो जाएगी। अब ए क्या हो गया, 2 हो गया, यानी आपको कुछ नहीं करना है। इस स्टेटमेंट में ऐसा फीचर है, पाइथन समझता है इस चीज को कि करना क्या है। ये जब भी आप लूप लगाते हो तो पाइथन को पता है, इंटरप्रेटर को मालूम है कि क्या करना है। सबसे पहले ए को 1 करना है, फिर ये काम जो भी काम करना हो, प्रिंट करना हो या व्हाटएवर वर्क यू वांट, यू कैन डू इट हियर, यहां पे कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि अभी हमें सिर्फ प्रिंट ही कराना था तो इसलिए हम प्रिंट ही कराएंगे। फिर ऊपर जाते ही अपने आप ए की वैल्यू चेंज हो जाएगी, सेकंड मेंबर जो है वो ए में आ जाएगा। तो 2 3 4 5 6 7 8 9 10
राइट, एक दूसरा और एग्जाम्पल होता है, ठीक है। मान लीजिए कि आपको एक कोई ऐसे ऑड सी प्रश्न देता हूँ, अजीब सी, ठीक है, और उसको आपको प्रिंट कराना है, जैसे कि 1, 7, 11, 15, राइट। सो सपोज यू वांट टू प्रिंट दिस, तो हम क्या लिखेंगे, 4b, ये दूसरा प्रकार है, ठीक है, इन। तो जो भी आपका ऑड सीक्वेंस है, 1, 4, 17, 21, 25, 26, 35, 36, कोई भी सीक्वेंस है आपका, उस सीक्वेंस को आपको फॉलो करना है, प्रिंट कराना है, या कुछ को कैलकुलेशन में काम में लेना है, व्हाटएवर इट इज, ठीक है ना। तो वो सारे सीक्वेंस को आप यहाँ लिख दो, ऑटोमेटिकली क्या होगा, बी सबसे पहले 1 आएगा, फिर 4 आएगा, फिर 17 आएगा, फिर 21 आएगा, फिर 25, फिर 26, फिर 35। यहाँ पर आपको जो भी काम करना है वो करिए, अभी जैसे मैं प्रिंट ही करा रहा हूँ, प्रिंट करा दूंगा। यहाँ पर अगर आपने कॉलम साइन नहीं लगाया तो मेरा ऐसा है कि अगर नीचे जो बॉडी ऑफ द लूप है उसको आपने टैप देके फिर टाइप नहीं किया तो एरर आ जाएगी। आई होप यू कैन गेट इट। अब आपको इसको, इसी चीज को आपको समझना है रेंज फंक्शन से, ठीक है ना। यही काम हम रेंज फंक्शन से भी कर सकते हैं। जैसे ये काम अगर मुझे रेंज फंक्शन से करना होगा तो मैं लिखूंगा 4a इन रेंज। यहां पर मुझे सिर्फ स्टार्टिंग वैल्यू देनी है और मुझे एंडिंग वैल्यू देनी है, बस, ठीक है। मेरे को सारी वैल्यू लिखने की जरूरत नहीं है, और एंडिंग वैल्यू शुड बी 1 ग्रेटर देन द लास्ट वैल्यू। और मैं क्या लिखूंगा, कॉलम साइन नीचे यहां ना लिख के थोड़ा सा गैप देके लिखूंगा, इसी गैप को कहते हैं इंडेंट। ये देखो रेंज से काम छोटा हो गया ना, इसमें आपने पूरी लिस्ट। मान लो मैं आपसे कहूं कि आपको फर्स्ट 100 नेचुरल नंबर्स को प्रिंट कराना है, तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, इसमें बहुत आसान है, 1.101 1000 तक करना हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, 1.1001 उल्टा करना हो तो उल्टा भी कर सकते हैं, 1000, 0, -1। ऑलराइट, आप समझ रहे हैं ना। अब एक चीज आप फील करेंगे, अगर आप ध्यान से सुन रहे हैं मुझे, वैसे कुछ लोग बोर हो गए तो स्कैप कर गए, 42 चीज 12 पहले भी 34 रह गई है, ठीक है ना। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर हम भागेंगे नहीं, यहाँ पे उल्टा सिस्टम है, जैसे रेस में क्या होता है, हम भागते हैं तो ही जीतते हैं, यहाँ पर ऐसा सिस्टम है कि अगर आप भागेंगे नहीं, टिके रहेंगे तो जीतेंगे। कैसे, आप ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे, आप थोड़ी देर बाद ये 2-3 प्रोग्राम अगर आप खुद से बनाने की कोशिश करोगे ना, तो आप फील करोगे कि आई हैव डन समथिंग इन विच आई हैव अप्लाइड माय लॉजिकल माइंड, यू विल रियलाइज एंड डेफिनेटली यू विल फील द चेंज इन योर फीलिंग, योर एटीट्यूड, योर थिंकिंग, राइट, because it really use your left brain and right brain both, right? So while you are doing decision making programming, iterative programming, logical programming, that will help you to exercise your brain, okay? अब देखो यही काम मैं ऐसे करता था, इसी काम को मैं इससे बढ़िया ऐसे कर सकता हूँ, इसलिए मैं रेंज, लेकिन यही काम यहां पर लागू नहीं हो सकता। क्यों नहीं लागू हो सकता, क्योंकि इस पैटर्न में कोई सीक्वेंस फिक्स नहीं है, ऑर्डर नहीं है, कभी 3 का गैप आ रहा है, फिर 2 का गैप आ रहा है, कोई लॉजिक नहीं है। तो इस तरह के अगर पैटर्न हो तो आपको इन ऑपरेटर से ही करना पड़ेगा। जैसे यहां पर क्या है, कभी 1 का डिफरेंस आ रहा है, कभी 3, there is no any fixed step value in this range,
in this sequence. So there is no fixed stack value. So you cannot use here in this program, you cannot use range function. Alright? Are you getting me? अब आप देखिए कि जैसे मान लीजिए कि मैं आपको क्वेश्चन देता हूं कि आप जो है क्या करना है आपको, आपको मैं एक काम दिया कि आपके पास एक रेंज दे रहा हूं मैं आपको 147 147 लिखो आप, आपको प्रिंट करना है 1 का स्क्वायर 4 का स्क्वायर 7 का स्क्वायर 10 का स्क्वायर. This is the question. You have to print, you have to write a program to print 1 square, 4 square, 7 square and 10 square. आप समझ रहे हैं कि आंसर क्या आना चाहिए, 1 आना चाहिए, 16 आना चाहिए, 49 आना चाहिए और 100 आना चाहिए. आपको ये आंसर आना चाहिए. अब आप प्रोग्राम फोर लूप बना सकते हैं. तो कैसे करेंगे, पहले तो मैं ये सोचूंगी अगर मुझे 1 4 7 और 10 प्रिंट कराना है तो इनमें स्टैप वैल्यू देखो सब में सेम है 3 3 3. तो मैं रेंज फंक्शन लगाकर आसानी से यहाँ पर बना सकता हूँ. 1 से लेकर मैं लिखूंगा 11 तक और स्टैप वैल्यू मैंने लिखा 3. ठीक है, तो पहले प्रिंट किया गया है. अगर मैं a को प्रिंट करूं तो पहले क्या प्रिंट करेगा, 1, फिर दूसरा स्टैक वैल्यू 3 है तो 1 के बाद 4 आता है तो 4 प्रिंट करेगा, फिर स्टैक वैल्यू 3 है तो अगली बार क्या आएगा, 7 आएगा, फिर स्टैक वैल्यू क्या है 7 के बाद 10 और उसके बाद 13 होता है, 13 11 से बाहर हो गया तो रेंज खत्म हो गई. आप इसको ध्यान से समझिए, तब तक मैं इधर का रेंज करता हूं. आपको अगर सिर्फ 1 4 7 10 प्रिंट करना है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं 4 a in 1 4 7 10 and print a. तो क्या प्रिंट होगा, पहले 1 प्रिंट होगा, फिर 4 प्रिंट होगा, फिर 7 प्रिंट होगा, फिर 10 प्रिंट होगा. यानी इन ऑपरेटर से भी हम कर सकते हैं इसको और हम रेंज से भी कर सकते हैं. पहले 1 प्रिंट होगा, फिर स्टैक वैल्यू 3 इंक्रीज होगी तो 2 3 4 4 आ जाएगा, a की वैल्यू 4 हो जाएगी, 4 प्रिंट हो जाएगा, फिर 5 6 7 फिर a की वैल्यू 7 हो जाएगी तो ये प्रिंट करेगा 1 4 7 10. दोनों बातों को अच्छे से समझ लो. अब आपको क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपको 1 4 7 10 प्रिंट नहीं कराना है, उनका स्क्वायर प्रिंट कराना है. तो कुछ नहीं, कोई दिक्कत नहीं, मैं a into a प्रिंट करा देता हूं, a into a. हां थोड़ा सा पहले सिस्टम को समझे, फिर लॉजिक में उसी हिसाब से चेंज करें जो आपको चाहिए. अब ध्यान से देख लीजिए, मैं दोबारा समझा सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है. ठीक है ना, आप प्रिंट से भी कर सकते हैं, आप इन ऑपरेटर से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है. ये तो ये था कि यहां पर जो बीच में स्टैपिंग है वो कांस्टेंट थी, तीन तीन का गैप आ रहा है सब में, यानी लॉजिक था, इसलिए हम यहां पर रेंज फंक्शन लगा सकते हैं. ठीक है ना,
अगर मान लो उपटा रेंज हो जिसमें इसका मतलब कि यहाँ पर ज्यादा डिफरेंस है वो कांस्टेंट नहीं आ रहा, स्टैपिंग अलग अलग हो रहा, तो फिर हम रेंज फंक्शन भी लगाएंगे, फिर हमें एक लिस्ट जो भी हमारी लिस्ट है वो यहाँ पर हमें देनी पड़ेगी। अब देख लीजिए आराम से, फिर मुझे बता देना, मैं आपको दोबारा से समझा दूंगा। अब मैं आपको इसका सिंटैक्स बताऊंगा, वो आपको ध्यान से नोट करना है। सिंटैक्स ऑफ फॉर लूप यूजिंग काउंटिंग लूप। तो मैं बता दूंगा आपको उस डाउट को, इसमें कोई किसी को डाउट नहीं है। ठीक है, अगर आपको फॉर लूप बनाना है, अगर इन ऑपरेटर आप यूज कर रहे हो तो यहाँ पर एक वेरिएबल आपको रखना है। देखिए फोर स्पेस, फिर एक वेरिएबल आपको रखना है। ठीक है, ये एंगल ब्रैकेट ऐसे लगा रहा है, यहाँ पर आप अपने हिसाब से कोई वेरिएबल रखेंगे, फिर स्पेस देंगे, फिर इन ऑपरेटर आपको लगाना है, फिर स्पेस देंगे, यहाँ पर आपको वैल्यू वन कॉमा डैश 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 लास्ट वैल्यू जो भी आपकी है वो यहाँ देना है, देन कॉलन सेल लगाना है। अगला जो है वो यहाँ से न लिख के इतना गैप आपको, एक टैब गैप आपको देना है, वन टैब आपको देना है, और यहाँ से आपको आपका स्टेटमेंट लिखना है, यानी वो चीज जिसे आपको रिपीट करना है, लूप बॉडी स्टेटमेंट्स, लूप बॉडी स्टेटमेंट्स। जब ये लूप आपका खत्म हो जाए, अगला स्टेटमेंट आ जाए प्रोग्राम का, तो वो स्टेटमेंट आपको इस सीक्वेंस में इसके जस्ट नीचे यहाँ पे यानी टैग को खत्म करके यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे स्टेटमेंट एक्स आ गया, ये एक्स वो स्टेटमेंट है जो फोर लूप के बाद है। जब फोर लूप खत्म हो जाएगा, पूरा रिपीटेशन खत्म हो जाएगा, तब आप यहाँ पे आएंगे। देखिए फर्स्ट टाइम पे वेरिएबल की वैल्यू वैल्यू वन होगी, फिर ये नीचे आएगा, इसको पूरे को पढ़ेगा, फर्स्ट लाइन सेकंड लाइन थर्ड लाइन सारी लाइन पढ़ेगा। अब यहाँ पे खत्म हो गया, तो यहाँ से पूरा महीने के लिए ऊपर चला जाएगा। फिर जो सेकंड वैल्यू है वैल्यू टू, वो यहाँ पर इस वेरिएबल में कॉपी होगी, और फिर ये नीचे आएगा, फर्स्ट लाइन सेकंड लाइन थर्ड लाइन जितनी भी लाइन है यहाँ पर जो इस टैब के साथ लिखी हुई, ये टैब बोल सकते हैं इसको, या वन इंडेंट बोल रहे हैं इसे, वन इंडेंट, यानी आपको एक इंडेंट देना है। और देने का तरीका क्या है, जैसे आप फोर लूप ट्रैक करके एंटर करेंगे, कर्सर यहाँ आ रहा है अगर, तो आपको टैब दबाना है, वन टैब, एक ही टैब दबाना है। जैसे आप एक टैब दबाया कर्सर यहाँ, वैसे अगर आप प्रोग्राम टाइप कर रहे हैं तो जैसे आप फॉर लूप लिख के लास्ट में कॉलन साइन लगा के एंटर करेंगे, ऑटोमेटिकली वो यही आएगा, यही पे आएगा। आप ये लाइन लिख के एंटर करेंगे, वो लाइन दूसरा बार भी कर्सर यही आएगा, ये खत्म होने से एंटर करेंगे, कर्सर ऑटोमेटिकली रिटर्न यही होगा। इसी को बोलते हैं कैरीज रिटर्न, व्हेन यू आर इन एन इंडेंटेड पोर्शन एंड व्हेन यू एंड योर स्टेटमेंट you will return to the same place where the previous line begins. यानी इस लाइन से पहले यहाँ पे टैप था, फिर जैसे आप यहाँ लिख के एंटर करते हो, एंटर जो की है वही रिटर्न की होती है। ये क्या करता है, हमारे कर्सर को उसी जगह पे लेके आता है जहां पर पहली लाइन शुरू थी। ठीक है, तो हमारा जो कंपाइलर है, इंटरप्रेटर है, सिस्टम है, वो इस यहाँ पर न्यू प्रेस तो कर रहे हैं न्यू लाइन, लेकिन वो हो रहा है कैरेज रिटर्न बिकॉज ऑफ दिस सिंटैक्स। कर्सर यहाँ आएगा, तो ये जब खत्म हो गया, अब कर्सर यहीं पे आएगा, अब आपको इसे खत्म करना है, यानी ये लूप अब आपका खत्म करना है, अब आपको अगला स्टेटमेंट लिखना है। तो आपको क्या करना है, बैक स्पेस दबाना है, जैसे आप बैक स्पेस दबाइए कर्सर यहाँ हो जाएगा, और फिर आपको स्टेटमेंट लिखना है। अगर आप इसको भी यही लिखोगे तो दिस विल ऑल्सो काउंट इन लूप बॉडी। फिर से समझो, समझाता हूं। मान लो आपने फोर लूप लिखा, यहाँ पे x लिखा, इन लिखा, और यहाँ पे आपने लिस्ट लिखी कोई भी। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट लिखा, दूसरा स्टेटमेंट लिखा, तीसरा स्टेटमेंट लिखा, हमारा लूप यहाँ पे खत्म हो जाता है, लॉजिक हमारा यहाँ खत्म हो जाता है। चौथा स्टेटमेंट जो x था वो दूसरा है, फोर लूप का पार्ट नहीं है,
लेकिन मैंने एंटर करके स्टेटमेंट एक्स को यहां लिख दिया, दिस स्टेटमेंट इज नॉट आवर लॉजिक पार्ट ऑफ द लूप, बट हमने क्या किया इंडेंट को खत्म नहीं किया, तो क्या होगा ये भी लूप बॉडी में आ जाएगा, हर बार ये एग्जीक्यूट होगा, रिपीट होगा, ठीक है ना। तो हमें क्या ये गलत हो गया, क्यों, क्योंकि ये लूप का पार्ट नहीं है, तो हमें क्या करना चाहिए था स्टेटमेंट एक्स को इधर लिखना चाहिए था ऐसे, ठीक है। अगर हम रेंज फंक्शन यूज कर रहे हैं तो बस यहाँ पर ये लिस्ट चेंज रहेगी, लिस्ट की जगह पे रेंज आ जाएगा बस, बाकी सारा सिंटैक्स एक जैसा ही है, ऑलराइट। तो इसमें अगर हम इन ऑपरेटर यूज करते हैं और रेंज इन ऑपरेटर में हम लिस्ट प्रोवाइड करते हैं जैसे ये कर रखी है, तो कैसे एग्जीक्यूशन होता है एक बार दोबारा से समझ लीजिए, क्या होगा यहाँ पे वेरिएबल होगा, इट शुड बी स्टार्ट बाय इट्स फर्स्ट वैल्यू एंड द फर्स्ट वैल्यू विल बी इनिशियलाइज्ड इन दिस वेरिएबल, द फर्स्ट इटरेशन विल बिगिन, फर्स्ट एग्जीक्यूशन इज बिगिनिंग, फर्स्ट लाइन सेकेंड लाइन थर्ड लाइन फोर्थ लाइन कंप्लीट, ये एक बार एग्जीक्यूशन खत्म हो गया ऑटोमेटिकली ऊपर जाएगा, जो भी सेकंड वैल्यू है रेंज में लिस्ट में वो सेकंड वैल्यू इस वेरिएबल में ऑटोमेटिकली ट्रांसफर हो जाएगी, देन इट विल रिपीट अगेन, हो गया, फिर ऊपर गया थर्ड वैल्यू विल बी इनिशियलाइज्ड एंड इट विल बी कंटिन्यू टिल द लास्ट वैल्यू गिवन इन दिस सीक्वेंस और गिवन इन द लिस्ट, करेक्ट। अब हम इसकी बात करते हैं, अगर हम रेंज फंक्शन लगाते हैं तो क्या होगा, जैसे ही हम रेंज फंक्शन लगाते हैं तो भी हमें इन को लगाना ही है, तो a in range this, इसमें क्या होगा, इसमें तो वही होगा, इट विल बिगिन विद द फर्स्ट वैल्यू ऑफ द रेंज, फर्स्ट वैल्यू ऑफ द रेंज जो है वो इस a में आ गया, फिर इसका एग्जीक्यूशन होगा, खत्म हो गया लूप बॉडी, ऊपर जाएगा अगली रेंज में जो नेक्स्ट वैल्यू है वो नेक्स्ट वैल्यू भी इस वेरिएबल में ऑटोमेटिक आएगी, फिर एग्जीक्यूशन होगा, फिर ऊपर जाएगा, यानी मेथड सेम है, डिफरेंस है सिर्फ, डिफरेंस है स्टेपिंग यहां पे हम दे सकते हैं और इसको शॉर्ट में ले सकते हैं, ओके बच्चों। चलिए आज के लिए इतना काफी है और टाइम खत्म होने से 5 मिनट पहले प्लीज बता दिया करो, थैंक यू, है ना, यू कैन लीव नाउ हियर।